हमारी वीडियो में इम्पोर्टेंट होती है ऑडियो और ऑडियो में इम्पोर्टेंट होते हैं साउंड इफेक्ट। Oh my god. Oh my god. साउंड इफेक्ट जो बस सुने हैं लेकिन मिलते कहीं से भी नहीं। ब्रांडेड साउंड इफेक्ट आखिर लें कहाँ से? आपने बस जाना है इस एप्लीकेशन में जो सबकी फेवरेट है कैपकट। कैपकट में साउंड वाले ऑप्शन में आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। कैपकट के साउंड वाले ऑप्शन में जाकर वहां पर आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। आपको जो साउंड इफेक्ट चाहिए वो आपने सर्च कर लेना है और सर्च करने पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आपको चाहिए। कैपकट प्रो चाहिए तो उसके लिए कमेंट छोड़ दो और सब्सक्राइब कर लो वरना